Natasha? तुमने मुझे यहां क्यों बुलाया है? लेकिन ये मुझे सारी सच्चाई बता दी है। ओह, तो तुमने क्या फैसला किया है? मेरे पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं कि मैं विकी को माफ कर दूं। डरती हो कि तुम विकी को खो दोगी? मैंने तो विकी को तुमसे उसी दिन छीन लिया था जिस दिन मैंने उसे अपने बाहों में समेटकर उसका एहसास किया था। और उस दिन के बाद विकी तुमसे कटता ही चला गया। उस रात के बाद विकी एक घुटन भरी जिंदगी जी रहा है। ना वो जी सकता है और ना मर सकता है। अगर मैंने विकी को माफ नहीं किया तो वो अपनी जान दे देगा। तुम्हारे हाथ मेहंदी से रंगे हैं। जरा मेरी तरफ देखो, जिसने अपने प्यार की दीवानगी में अपने हाथ खून से रंग दिए। इन दोनों रंगों के पीछे विकी के लिए जुनून और चाहत के अलावा है क्या नताशा? कब तक सच्चाई से भागती रहोगी तुम? प्लीज मेरी बात मानो, विकी को भूल जाओ। भूल जाओ? मैं कैसे भूल जाऊं विकी को? विकी के अलावा मेरे पास दुनिया में है ही कौन? मैं विकी को बहुत प्यार करती हूँ अंजलि, बहुत प्यार करती हूँ, बहुत चाहती हूँ उसे। देखो देखो मेरे हाथों की तरफ देखो। आज तक इन हाथों ने विकी को सिर्फ दिया ही दिया है। आज इन्हीं हाथों को फैलाकर तुमसे अपने प्यार की भीख मांग रही हूँ। मुझे मेरा विकी दे दो अंजलि, मुझे मेरा विकी दे दो, मुझे मेरा विकी दे दो अंजलि, मुझे विकी दे दो, मुझे विकी दे दो। प्यार अगर कोई चीज होती तो तुम्हारे हाथ फैलाने से पहले ही तुम्हें दे चुकी होती। विकी के दिल में ना तुम्हारे लिए पहले कोई मोहब्बत थी और ना मेरे हट जाने से विकी तुम्हें चाहने लगेगा। How ungrateful! जिसे मैंने जमीन से उठाकर आसमान की ऊंचाइयों तक पहुंचाया। ये तुम्हारे एहसानों का बोझ ही है जो मैं तुम्हें यहाँ मिलने आई हूँ। तुम्हारा सामना हकीकत से करवाने आई हूँ। तुम्हें हर हाल में गुजरे हुए कल और गुजरे हुए पल को भूलना होगा। अगर मैं यही बात तुमसे कहूँ तो क्या तुम विकी को भूल जाओगी? हरगिज नहीं, मैं अपने प्यार को कभी नहीं भूल सकती। लेकिन जिससे मैं प्यार करती हूँ अगर वो मुझसे कहे तो उसकी खुशी के लिए मैं जरूर उसके रास्ते से हट जाऊंगी। कहना बहुत आसान है और करना बहुत मुश्किल। मैं कैसे भूल जाऊं, कैसे भूल जाऊं वो लम्हे, वो पल जो मैंने विकी के साथ गुजारे हैं, मैं कैसे भूल जाऊं? ये सच जरूर है कि विकी ने तुम्हारे साथ कुछ पल गुजारे थे, लेकिन जिंदगी वो मेरे साथ गुजारना चाहता है। क्यों, क्यों? क्या नहीं किया मैंने उसके लिए? क्या नहीं किया मैंने? उसकी जिंदगी में ये शोहरत, ये सब कुछ मेरी वजह से है। पर उसकी जिंदगी में खुशी मेरी वजह से है। विकी का वो प्यार भरा गीत, मेरे जीवन साथी, वो मेरे बोल थे। पर उस आवाज में बसा हुआ जज्बात वो मेरे लिए था। मैं सिर्फ विकी के लिए जी रही हूँ और विकी सिर्फ मेरे लिए जी रहा है। मैं अपने प्यार को पाने के लिए कुछ भी कर सकती हूँ, किसी भी हद से गुजर सकती हूँ, जरूरत पड़े तो किसी की जान भी ले सकती हूँ। मैं किसी की जान तो नहीं ले सकती, पर मैं पूरे यकीन के साथ कह सकती हूँ कि मैं विकी के लिए अपनी जान तक दे सकती हूँ।
मैं नताशा से मिलकर आई हूं। हम दोनों एक ऐसे दोराहे पर खड़े हैं जहां मेरे पास पाने के लिए कुछ नहीं और उसके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं। एक तरफ हम दोनों हैं जिन्होंने बरसों के लिए एक दूसरे को प्यार किया और एक दूसरे का प्यार पाया और आज इस मुकाम पर आप पहुंचे हैं जहां पल भर के लिए भी हम जुदा होकर नहीं जी सकते। और एक तरफ नताशा है जिसने दिल ही दिल में तुम्हें प्यार किया, तुम्हें प्यार दिया और उस प्यार में अपने आप को सौंप दिया और उसके बदले में तुमसे कुछ नहीं पाया। वो आज भी तुमसे बहुत प्यार करती है विकी, शायद मुझसे भी ज्यादा। और उससे मैं कैसे नफरत कर सकती हूँ जो तुमसे इतना प्यार करता हूँ। अगर मैं तुमसे कहूँ कि तुम नताशा को अपना लो तो ये गलत होगा, क्योंकि मैं जानती हूँ कि तुम नताशा को प्यार नहीं करते। और अगर हम दोनों नताशा को बताए बिना शादी कर ले तो ये नताशा के साथ धोखा होगा। तकदीर ने हम तीनों को एक ऐसे चक्रव्यूह के गिरफ्त में ले लिया है कि हेलो, हाँ हाँ नताशा, जरूर आएंगे। विकी, तुम्हें भगवान पर भरोसा है ना? तो मेरे साथ नताशा के घर आना होगा, हम तीनों मिलकर फैसला करेंगे। वो कौन होती है हमारी जिंदगी का फैसला करने वाली? विकी, तुम अपनी जिम्मेदारियों से भाग नहीं सकते। नताशा इस मिजरेबल वो बेबस है। तुम्हें मेरे प्यार का वास्ता विकी, जिस गलती का बोझ तुम अपनी आत्मा पर लेकर जी रहे हो तुम्हें आज उसे उतारना होगा। नताशा जानती है कि उसे क्या करना है और मैंने भी फैसला कर लिया है कि मैं क्या करना चाहती हूं। नताशा, देखो कुछ मत कहना, कुछ मत कहना। तुम आज मैं कहूंगा, तुम सुनोगी और मुझे समझोगी। मैं जानता हूं तुम मुझे बहुत बहुत ज्यादा प्यार करती हो, मैं भी तुम्हारी इज्जत करता हूं, लेकिन तुमसे प्यार नहीं। मैं भी एक औरत हूं नताशा, मैं तुम्हारे जज्बातों को, तुम्हारे दर्द को अच्छी तरह से समझ सकती हूँ। मगर मैं ये भी जानती हूँ कि तुम विकी के साथ कभी खुश नहीं रह पाओगी, क्योंकि किसी भी औरत के लिए एक ऐसे आदमी के साथ जिंदगी गुजारना नामुमकिन है जो उसे नहीं किसी और से प्यार करता हो। ना तुम खुश रह सकती हो ना अंजलि और ना मैं। त्रिकोण में हमेशा दो कोनों का ही मेल होता है, तीनों कोने कभी नहीं मिल पाते, यही हकीकत है नताशा। मैं जानता हूं कि तुमने अपने प्यार पर सब कुछ निछावर किया। मैं ये भी जानता हूं कि मैंने तुम्हें सिर्फ दुख के अलावा और कुछ नहीं दिया।
मुझे माफ कर दो नताशा, मुझे माफ कर दो। पछतावा बहुत आसान है लेकिन प्रायश्चित करना बहुत मुश्किल, इसलिए आज हर फैसले का हक मैं तुम्हें देना चाहता हूं नताशा, सिर्फ तुम्हें। और जब तक मुझे जीने के मायने समझ आते मेरी जिंदगी तुम्हारी हो चुकी थी। विकी, मैं जानती थी कि तुम अंजलि से प्यार करते हो, फिर भी मैं इस उम्मीद पर जी रही थी कि शायद किसी दिन मैं तुम्हें पा लूंगी। मैंने तुम्हें पल भर के लिए पाया और खो दिया। प्यार की हार बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। अंजलि ने जज्बात में बहकर दावा किया कि प्यार के लिए वो अपनी जान दे सकती है, पर मैंने साबित कर दिया कि मैंने जिंदगी जी तो सिर्फ तुम्हारे लिए, और मौत को गले लगाया वो भी सिर्फ तुम्हारे लिए। विकी, तुम मेरे जीवन साथी थे, हो और हर जन्म में तुम ही मेरे जीवन साथी रहोगे। तुम्हारी नताशा, सिर्फ तुम्हारी नताशा।